नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको ट्रैक्टर ड्रिलर या इलेक्ट्रिक पोल इंस्टॉलर के बारे में बताऊंगा। ये एक अच्छा टेक्नोलॉजिकल अटैचमेंट है। ऐसे ही हम टेक्नोलॉजिकल वीडियो आप तक कंटिन्यूस लाते रहते हैं, तो प्लीज़ मेरा यूट्यूब को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ आप तक सबसे पहले मिल पाए। ट्रैक्टर ड्रिलर, इसके आगे के साइड में एक क्रेन जैसा हुक लगा है। उसी से हम कोई भी चीज़ एक जगह से उठाकर दूसरी जगह तक ले जा सकते हैं। मोस्टली ये अटैचमेंट इलेक्ट्रिक पोल इंस्टॉल करने के लिए है। पीटीओ से एक शाफ्ट बाहर निकालकर रिडक्शन गियर बॉक्स को दिया है, उसी से आगार ड्राइव होता है और लगभग 10 फीट तक ये ट्रैक्टर अटैचमेंट ड्रिल करता है। सॉफ्ट सॉइल में ही ये ड्रिलिंग कर सकता है, हार्ड सॉइल में ड्रिलिंग नहीं करता है। ये जो पीछे के जो ब्लेड लगे हैं उसे आगार बोलते हैं। स्टीयरिंग के पास में जो कंट्रोल वाल्व लगा है उसी से ये टोटल हाइड्रोलिक्स कंट्रोल होता है। बड़ा पोल उठाना है तो ट्रैक्टर उठना नहीं, इसी के लिए आगे के साइड में 2 पहिए दिए हैं, उसी को स्टेबलाइजर भी कहते हैं। कंजेस्टेड जगह में जहाँ पे आदमी पोल नहीं ले जा सकते हैं और जिस साइड पर दिक्कत है, ऐसे कठिन जगह पर भी ये ट्रैक्टर अटैचमेंट कम से कम समय में और कम से कम मैन पावर में ज़्यादा से ज़्यादा पोल इंस्टॉल करता है। ड्रिल होने के बाद में आगे के क्रेन से ही पोल उठाकर उसमें डाला जाता है और ट्री प्लांटेशन के लिए भी ये मशीन काफ़ी यूज़फुल है। लगभग 3 लाख से 5 लाख तक इस अटैचमेंट का प्राइस है। बहुत सारी इंडियन कंपनीज भी ये मशीन बनाती है। तो मेरा वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही टेक्नोलॉजिकल वीडियोस हम आप तक लाते रहेंगे, तो प्लीज़ मेरा यूट्यूब को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।